किसी आग का खेल है ये दुनिया। जागता है राख के नीचे सुलगती आग का अनुराग। जागता है राख के नीचे सुलगती आग का अनुराग। युगों तक जिंदा बनी रहती दहकती आग कंडों की। युगों तक जिंदा बनी रहती दहकती आग कंडों की। जल रही हैं साथ कंडों पर थपी जो हाथ की थापें। आग में कृतिकार के ही हाथ कृतिका दे रहे हैं साथ। आग में कृतिकार के ही हाथ कृतिका दे रहे हैं साथ। तो खुली आंखों में चराचर की दिवस निशि जागती है चेतना की आग। खुली आंखों में चराचर की दिवस निशि जागती है चेतना की आग। धातु से, जल से, हृदय से और आंखों से उतर हाथों से होती हुई कंडों में समाती जा रही है आग की आभा अनश्वर। भर रही है रोटियों की गंध, भर रही है रोटियों की गंध। कंडे सुलगते हैं, भस्म होती भूख। तापती हैं आग बैठी पुरखिनें, किस्से सुनाती हैं और किस्से सुन के कुछ कुछ ऊँघती सी आग फिर से सुगबुगाती है। और किस्से सुन के कुछ कुछ ऊँघती सी आग फिर से सुगबुगाती है। राख के नीचे दहकते रक्त रंजित आत्मा के घाव। राख के नीचे दहकते रक्त रंजित आत्मा के घाव। और बाहर उधर खंडहर में कहीं कंडों की बठिया इस तरह ठसकी हुई बैठी कि जैसे रात का हाथी वहां पर झूमता हो। और बाहर उधर खंडहर में कहीं कंडों की बठिया इस तरह ठसकी हुई बैठी कि जैसे रात का हाथी वहां पर झूमता हो। जगह ऊंची और नीची खंडहर की जहां कंडे पाथती हैं माँ। अधगड़े टूटी हुई ईंटों के टुकड़े पांव में गड़ते अचानक याद आता कहीं कुछ खोया हुआ सा। झांकते हैं ठूंठ माटी में दबे उस ध्वस्त घर की धन्नियों के। झांकते हैं ठूंठ माटी में दबे उस ध्वस्त घर की धन्नियों के। फाड़ कर धरती निकलना चाहता शकटार खंडहर जागते हैं। फाड़ कर धरती निकलना चाहता शकटार खंडहर जागते हैं। और कंडों पर फुदकती रात की चिड़िया चलाती चोंच दाना खोजती है। चूंकि गोबर में छुपे हैं अन्न के दाने, न जाने बीज कितनी वनस्पतियों के। अभी लौटे उधर की यात्रा से खूब रच पच कर पगे गोवंश की जठराग्नि में ये पत्तियां डंठल सभी हैं लौटने को व्यग्र फिर से जड़ों में अपनी। घूमता है चक्र जीवन का, जुड़ रही है श्रृंखला आहार की इस छोर से उस छोर तक। और चिड़िया फुदकती है बदलते हैं रूप हलचल खूब, कुछ भी थिर नहीं है। और चिड़िया फुदकती है बदलते हैं रूप हलचल खूब, कुछ भी थिर नहीं है। आ रही बहती हुई सलवट, न जाने ये कहां से आ रही बहती हुई सलवट। न जाने ये कहां से, कहीं कुछ टूटा जहां से उठ रही है ये दरार। उलझता विन्यास से विन्यास, खेलती है लहर के ऊपर लहर इस छोर से उस छोर तक। रात की अधखुली आंखों से अचानक टपकती है बूंद, उसमें भीगता भूखंड सारा। बिलबिलाकर अंकुरित हो रही धरती, लिख रही है दूब का दोहा शिखरिणी बाजरे की। और भुजंग प्रयात जैसी सरसराती जा रही है सर्पगंधा। गाहें ढाक के पत्ते अभंग झूमते हैं धान जैसे मुक्त छंद। और ज्यामिति के सभी आकार पादप जगत में साकार, इसके पात वृत्ताकार उसकी पत्तियां तलवार, इसकी जड़ों का विस्तार उलझा हुआ परंपार, उसका रूप शंक्वाकार, इसकी फली में झनकार, इसमें बांसुरी का राग, इसके फूल तक में आग।
आग जिसमें दाल पकती और रोटी फूलती है और कंडे सुलगते हैं, तृप्ति का उठता हुआ मीठा धुआं, और माँ की आंख से फिर टपकता वात्सल्य का अनुराग। अनुराग के रंग रंगी इतनी अभिव्यक्ति, इसे अब क्या कहिए। अनुराग के रंग रंगी इतनी अभिव्यक्ति, इसे अब क्या कहिए। और किसी आग का खेल है ये दुनिया, इस आग की आँच जरा सहिए। यही फूल में, अन्न में, गोबर में, इसमें नितवर्थ नए लहिए। यही फूल में, अन्न में, गोबर में, इसमें नित अर्थ नए लहिए। और इसमें ही समस्त प्रवाह भरा, गहरी यह धार इसे गहिए। और मोरी भाषा की भूमि भदेश भली, इसे छोड़ के और कहाँ रहिए। मोरी भाषा की भूमि भदेश भली, इसे छोड़ के और कहाँ रहिए।